جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تو امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیر و عافیت سے ہوں گے اور مدے میں ہوں گے۔ تو الحمدللہ مستری صاحب آ گئے تھے لیکن تھوڑا سا لیٹ آئے تھے، تو ہم نے ماشاءاللہ یہاں جو ہے نا گارا شارا بھی بنا لیا، ابھی جو ہے نا فرش ڈل رہا ہے الحمدللہ الحمدللہ۔ تو آج دو بندے لے کے آئے ہیں کیونکہ استاد لیٹ آئے ہیں، تو اس وجہ سے میں نے کہا ختم نہیں ہوگا، تو دو مزدور اور ایک مستری، تین مزدور ہو گئے بھائی استاد کے ساتھ آج۔ اور اس کے علاوہ بھی آج بجلی جو ہے نا وہ خراب ہو رہی تھی، بار بار ٹرپ ہو رہا تھا بریکر، تو دوسرا دن ہے موٹر بہت تنگ کر رہی تھی، تو آج پہلے میں نے موٹر بھی بنوا لی ہے الحمدللہ، لیکن ابھی جو ہے نا بجلی چلی گئی ہے، تو الحمدللہ الحمدللہ۔ پہلے اس کا فرش ڈالیں گے شاپ کا، پھر اس کے بعد یہ فرش ڈالیں گے انشاءاللہ، پھر اس کے بعد جو ہے نا مرغیوں والی سائڈ جائیں گے۔ جی الحمدللہ الحمدللہ، یہ کیا بولتے ہیں، سارا فرش ڈل گیا توڑ تک، پورا مکمل ہو گیا فرش، اور جو ہے نا گیٹ میں نے اتار کے یہاں رکھ دیا کیونکہ ابھی گیٹ کے یہاں ایک اور سوراخ مارنا ہے، وہ مار کے پھر یہ کریں گے۔ اس کے علاوہ کیا بولتے ہیں، ماشاءاللہ سے شاپ کا تو کمپلیٹ ہو گیا پورا، یہ دیکھ رہے ہیں ابھی اس کے اوپر نیرو ماریں گے ماشاءاللہ الحمدللہ۔ باقی یہ جگہ پہ بھی تھوڑا تھوڑا سا ٹیپ کرا دیں گے، پلستر نہیں کریں گے، باقی سیٹ ہے۔ اور یہ جگہ جہاں کلوٹ رکھنا تھا میں نے کہا، یہ بھی الحمدللہ پوری پکی ہو گئی ہے الحمدللہ، اور یہ دیکھیں پوری اب جو ہے نا جگہ خوبصورت بھی لگ رہی ہے۔ اس کے علاوہ مصالحہ جو ہے نا اتنا رہ گیا ہے، اور باقی ہمارا کام جو ہے نا پڑا ہوا ہے۔ ہر جگہ میں نے پوری جگہ خراب کی ہوئی ہے بھائی، یہ دیکھیں بلاگ بنا رہا ہوں سر، یہ دیکھیں آپ کا۔ ہاں کیا سر، کیا بول رہے تھے آپ، کیسے کیسے؟ ہائے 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 ہائے، نہیں کل کیا بول رہے تھے، مرغیوں کے لیے اتنا پیارا فرش ڈال رہے ہیں؟ مرغیوں کے لیے، دیکھو انسانوں کے لیے نہیں ہے، مرغیوں کے لیے ہے، بے زبان ہے نا یار۔ اب جو ہے نا آپ نے بات صحیح کی ہے، میرا سمجھانا کچھ کام آ گیا ہے لگتا ہے۔ اور کیا حال ہے، ٹھیک ہے، سب ویسے ٹھیک ہے الحمدللہ، اللہ کا کرم ہے، صحیح ہو رہا ہے کام ماشاءاللہ۔ جی استاد جی، میں دل کرتا ہوں آپ کے ہاتھ کٹوا دوں تاکہ دوسری جگہ پہ اتنا اچھا کام نہ کر سکے آپ، الحمدللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ایسا ظالم آدمی میں نے زندگی میں پہلی، نہیں بھائی میں چاہتا ہوں کہ بس جو ادھر کام ہو گیا، جو ادھر کام ہو جائے پھر دوبارہ آپ کہیں نہ کریں، کہیں نہ کریں۔ اچھا کسی کا فرش نہ ایسا بنا۔ استاد جی آج آخری دن ہے، دیکھیں بات سنیں، روز آپ سے پوچھتا ہوں آپ نہیں بتاتے، کیا کھائیں گے آج؟ کچھ نہیں آج، دیکھیں نہیں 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 یہ تو بات آج نہیں، آج ایک تو آپ کا دن ہے بھائی، مزدوروں کا دن ہے، پتہ ہے آپ کو؟ اچھا آج مزدوروں کا دن ہے، چھٹی ہے مزدوروں کو، ٹھیک ہے، لیکن آپ پھر بھی کام کر رہے ہیں تو ہماری طرف سے بھی کچھ بنتا ہے آپ کے لیے، کہ ہاں پھر کڑھائی وڑھائی کیا جو بھی دل کرے۔ نہیں کڑھائی نہیں کھائیں گے ہم، ہاں ہمارے لیے صرف چاول بنوا دو بس۔ اچھا چاول صحیح ہے، کیونکہ یہ دوبارہ بار بار ڈبل خرچہ، کیونکہ آج چار پانچ دن ہو گئے آپ کو کام کرتے ہوئے۔ نہیں مجھے کوئی مسئلہ، دیکھیں کھانے پینے جو رزق ہے نا وہ اللہ دار دیتا ہے، ہاں اللہ دیتے، اپنا اپنا رزق ہوتا ہے، نصیب ہوتا ہے، کڑھائی بولیں کڑھائی، چاول بولیں چاول، جو بولیں گے بس چاول بنوا دو، کڑھائی کی ضرورت نہیں ہے ہمیں۔ چلیں ٹھیک ہے سر، مرضی آپ کی۔ چلیں جی الحمدللہ الحمدللہ، کیا بولتے ہیں، میری مرغیوں کا جو ہے نا گھر جو ہے نا وہ اب جو ہے جا کے کچھ اچھا بن رہا ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ نیچے سے بھی فرش وغیرہ ڈل گیا ایسے سمجھیں، اوپر بھی کیا بولتے ہیں سارا ٹیپ وغیرہ کر دیا، یہ پلستر نہیں ہے ٹیپ ہے، تو یہ مست ماحول میٹھے چول ہو گیا، اب جو ہے نا مرغیاں جو ہے نا سکون سے رہیں گی۔ جی الحمدللہ الحمدللہ، چاول جو ہے نا ہمارے ڈیڑھ کلو بن کے ریڈی ہو گئے ہیں، تو ابھی جو ہے نا ڈال کے دیں گے، اور ساتھ میں ہماری سلاد بھی ریڈی ہے، تو جلدی جلدی ابھی کھانا کھاتے ہیں پھر اس کے بعد ملتے ہیں انشاءاللہ۔ ایگن چل کھا، چلیں جی الحمدللہ، کھانا کھانے کے بعد جو ہے نا یہ سارا کمپلیٹ کر لیا ہم نے، ٹھیک ہے، تھوڑی سی اوپر اوپر یہ جو رہ گئی ہے یہ بس رہنے دیں گے، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نیچے سے جو جو بھی ایشو تھے وہ بھی سالو کر لیے، اور نیچے جو ہے نا نیرو بھی مار لیا، اب انشاءاللہ یہ رات کو ککڑی جو ہے نا اندر چھوڑ دوں سا جی، کوئی مسئلہ تو نہیں ہوگا نا؟ پیر لگیں گے، اچھا کچھ نہیں ہوگا، چلیں اللہ کرم کرے گا، تھوڑی لیٹ باندھ لوں گا نا، ایسے کروں گا،
तो ये भी हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी क्या बोलते हैं, अभी चाय बन गई है, तो सर जी चाय पी लें, चाय बन गई है। तो चाय बन गई है और ये देखिए इसके काम, देखिए ये आंकड़ा पूरे घर के, हमारे हालत जो है ना खराब हुई पड़ी है पूरे घर की। कुकड़ आ गया ना, काटेगा आपको। और बाकी अभी एक कज़न जो है ना वो ऊपर लगे हुए हैं माशाल्लाह, ये जो साइडों से थे ना सारा मार रहे हैं मसाला वगैरह। और ये भी डल गया था फर्श, ये भी डल गया था, बस इस पर नीरू मारने। और बाकी मैंने जो है ना बाहर जो है इनको भी पुर करा लिया, ये देख रहे हैं ये सारा लग गया, बहरे जो है ना वो मजबूत हो गए। ये भी लगवा लिया आज अल्हम्दुलिल्लाह, ये जगह जो थी ना ये भी रहती थी, ये भी करा लिया। अच्छा मैंने ये खड्डा भी मार लिया था, ये आज मारा, ये कल मारा था, ये आज मार लिया। देखिए बहरे के लिए ये हो गया, वो जगह भी मैंने कंप्लीट करा ली भाई। हर दफ़ा ट्रैक्टर वगैरह तोड़ जाते हैं, अभी जो है ना मैंने सरिये ऐसे खड़े कर दिए, अब जो तोड़ेगा उसकी शामत होगी, खुद ही निपटेगा इनसे। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह कुछ इस तरह से हमारी शॉप जो है ना वो बन के रेडी हो गई है। बाकी ये थोड़ी थोड़ी जगह रहती हैं, ये भी इंशाल्लाह आज मुकम्मल हो जाएंगी। ये बहरे भी आज मैंने कटवा दिए थे, कटवा के जो है ना बाहर वो बन गए हैं, अभी थोड़ी देर तक उस्ताद आएंगे वो लगाएंगे यहाँ। चलें जी अल्हम्दुलिल्लाह, वहाँ नीचे भी क्या बोलते हैं नीरू वगैरह मार लिया था, अब जो है ना ऊपर नीरू शीरू उस्ताद मार रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अब देख रहे हैं छत कैसे हो गई, बिल्कुल VIP हो गई भाई। अब जो है ना 5-6 साल मेरी जान छूट जाएगी इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। उस्ताद जी 5-6 साल जान छूट जाएगी, 8-10 साल इंशाल्लाह। चलें जब ये मैं फिर ब्लॉग बनाऊँगा, जब अगर कुछ हुआ ना 8-10 साल से पहले, फिर मैं आपसे मिलने भी आऊँगा इंशाल्लाह, ठीक है। तो चलें भाई अल्हम्दुलिल्लाह ये भी कंप्लीट हो गया और हमारा डोर भी आ चुका है। तो अभी ऊपर खड़े हुए थे उस्ताद को पानी शानी ये बना, अभी जो है ना बिल्कुल लैंड हो गया, तो मैंने कहा थोड़ा सा व्लॉग हम भी शूट कर लें, क्योंकि भाई व्लॉग आजकल जो है ना बिल्कुल शूट ही नहीं हो रहा भाई। 8-10 मिनट की बड़ी मुश्किल से व्लॉग बनता है, सारा दिन काम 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 तो मसला हो जाता है। और यहाँ बच्चे जो है ना गेट को देख रहे हैं कि भाई गेट सुबह तो सेट था, अभी कैसे ऐसे हो गया। ये अभी तंदूर पे आया था मैं, और चाचू अकबर के लिए खाना लेना था जो मैं भूल गया था, घर जाते हुए फिर याद आया कि चाचू जो है ना चावल नहीं खाते। चलें भाई आज जो है ना 10 बजे हम फ्री हो रहे हैं अभी, और मैं अभी मिस्त्री को छोड़ने गया था, फिर चाचू का खाना लेके आया हूँ, क्योंकि चाचू जो है ना क्या बोलते हैं चावल नहीं खाते। भाई चावल क्यों नहीं खाते चाचा? मैं मोटा नहीं होना चाहता। ओहो, स्मार्ट रहना चाहता। और चाचू जो है ना आज बना है दादा ऐसे, तो उस खुशी में लेके आए मिठाई। हाँ दादा, दादा अबू बने। हाँ और मैं जो है ना बनाऊँ मामू, तो मैं आज थोड़ा फंसा हुआ भाई, पता नहीं नहीं बेटी है या बेटा। हाँ और उसके अलावा नहीं मुझे तो दादा बनने में बेटी बेटा हो तो हाँ फर्क नहीं है, लेकिन हाँ मैं तो मामू ही बनूंगा। अच्छा बोल रहे बेटा? नहीं नहीं बेटा नहीं, मैंने ये नहीं बोला, मैंने बोला चाचा बनाए दादा ऐसे ना। और बाकी मुझे तो पता है, लेकिन भाई वो खुद रिवील करेंगे ऐसे ना चाचा, यानी क्या है बेटी है या बेटा है वो तो खुद बताएंगे। हाँ वो तो खुद बताएंगे। उसके अलावा क्या बोलते हैं भाई, पहली बात तो सुमेरा ने ना मुझे बताया ना कुछ, सबके कॉल किए, सऊदीया तक जो है ना वो तस्वीर पहुंच गई है, हमें मुझे नहीं बताया। तो फिर मैंने खुद कॉल किए, भाई जो हूँ ऐसे ना चाचा, भाई हूँ, तो भाई ने खुद कॉल किए, लेकिन आगे किसी और ने अटेंड की कि भाई नहीं है वो अभी। तो फिर भी चले भाई मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारकें हो गई भाई, मामू बनो सबको। हाँ और क्या बोलते हैं भाई, आया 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 चाचू ने ब्लॉग अपलोड कर लिया और मुबारक नहीं दिए और हम दे रहे हैं। आया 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 चाचा, चाचा क्या कंटेंट दिया आज आपने। तो मजाक कर रहा हूँ, कंटेंट अपनी जगह। तो अल्हम्दुलिल्लाह चाचू को देना था मुझे पानी दे रहे हैं। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह खुशी है, और साथ में हमारा काम सारा मुकम्मल हो गया, सिर्फ एक गेट रह गया हमारा, और वो भी इस वजह से कि भाई मौलवी साहब ने जो है ना जो बैरा होता है ना जिसमें गेट रुकना था वो बिल्कुल गलत बना के दिया, ना गेट खुल सकता था ना कुछ ऐसे ना चाचा। तो मिस्त्री बेचारा 10 बजे तक लगा रह गया, अल्हम्दुलिल्लाह ना मैंने उसका हक रखा है, और आज मजदूरों का दिन था, लेकिन भाई क्या करते, मैंने तो कहा था सुबह छुट्टी कर गए, लेकिन उन्होंने कहा नहीं भाई लेट आए हैं। रोजी रोटी यहाँ से कैसे? हाँ भाई ये होता है अमीरों का चोचला ऐसे ना चाचा, रोजी रोटी उनकी यहाँ पे। हाँ वो गरीब लोग, उनको पता ही नहीं था, उस्ताद पूछ रहा था भाई मजदूरों का दिन क्या होता है, वो क्या होता है। तो मैं उनको बता रहा था कि भाई जैसे पाकिस्तान डे होता है या कुछ और डे होता है, वुमेन डे, वैलेंटाइन डे, तो मैं उनको पूरा समझाने लग गया कि भाई ये दिन होते हैं और ये सीन होता है। तो मैंने कहा भाई, फिर उस्ताद और मैं बैठे, मैंने कहा भाई ये अमीरों के चोचले हैं वो मनाते हैं, मैंने कहा गरीब जो है मजदूर वो तो मजदूरी ही कर रहा होता है ना, ठीक है। मजदूर डे पे आप ये करें, कोशिश करें जो जिसकी हजार बनती है दो दे दे। हाँ
उनका भी ये हो जाए, क्योंकि भाई उनकी एक दिन अगर ये काम ना करे तो उनका घर नहीं चलता। तो चलें अल्हम्दुलिल्लाह, बच्चे बच्चे जो है ना बिल्कुल सो गए हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह कुछ क्लियर कल किया था घर, आज फिर से वैसा हो गया, तो इंशाल्लाह सुबह क्लियर करेंगे। और जो है बच्चे अपना ऐसा खा के सोए। अच्छा चले भाई, सोन हलवा भी था चाचा जी। तो मेरे लिए तो नहीं बचा चाचा, वो आपके बच्चे खा गए, तो मैंने तो अभी कुछ भी नहीं खाया। मैं आपका बच्चा, वो तो मेरे बच्चे हैं, वो तो चलो खा गए, मैं उनसे नहीं छुपा सकता। हाँ ये सही है, मैं मना लेता उनको कैसे मनाता है। ये भी है, चले भाई अल्हम्दुलिल्लाह, चले भाई बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मजेदार जलू कौन से लेके आते हैं चाचा? चहल आदमी भी मजेदार है बाकी, बहुत अच्छी मिठाई है, बहुत ही जबरदस्त है। तो भाई जिसे भी खानी हो आ जाए, बिस्मिल्लाह मजा आ गया। चलें भाई अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ आप जो है ना मेरा खाना आ चुका है, और चाचू एक डबल रोटी थी चाचू, वो भी नहीं खा सके आप। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और सालन कैसा था? एवन था या नहीं था? तो मैं चाचू के लिए आज ना आलू पालक लेके आया था, क्योंकि चाचू जो है ना चावल नहीं खाते, और उसके अलावा मदनी भाई जो है ना वो गए हुए बाहर, तो अभी कॉल कर रहा हूँ कि आ जाए भाई खाना खा लें और साथ में मिठाई भी खा लें, तो बाहर बैठे होंगे अभी तक नहीं आए, लेकिन 10 का टाइम हो गया चाचा। खाना अच्छा, हाँ वो मुझे बता रहे थे, लेकिन फिर भी मेरा तो हक बनता है ना, फिर भाभी नहीं है ना। अच्छा काफी लोग पूछ रहे थे कि भाई मदनी भाई आपके पास क्यों होते हैं, भाई ये चाचा बताएंगे, चाचा आप बताओ क्या कहते हैं भाई आपके पास खाना वगैरह, घर में बच्चे बच्चे नहीं है, क्यों नहीं है बच्चे, आप बताएंगे ना कि बच्चे नहीं है? बच्चे तो उनके अपने माँ के घर गए ना, उनको छोड़ने गए थे हम लोग। हाँ चाचू गया था छोड़ने, जब बाइक पे चाचू गए थे ना तब छोड़ गए थे चाचू, तो इसी वजह से जो है ना खाना वगैरह मेरे पास खाते हैं वो, यहाँ खाते हैं। जी जी, तो इसमें कोई मसला तो नहीं है, वो भाई हैं भाई अपने, ऐसा कोई इशू नहीं है, सब अपने अल्हम्दुलिल्लाह। तो नसीब होता है, रिस्क होता है, रिस्क अपना ठीक है, यूं नहीं होता कि भाई वो क्यों है ये क्यों है, ऐसा कोई बातें नहीं होती, अल्हम्दुलिल्लाह सब अपने सब मिलजुल के रहते हैं। बाकी गोलू जो है ना देखे मास्क मॉल मीठे चौल सो रही है, ये देखे माशाल्लाह। खाना खाने के बाद जो है ना खरबूजे थे हमारे पास, तो चाचू ले आए थे परसों, ऐसे ना चाचू परसों ले आए थे भाई, बहुत ही सस्ते हैं, कैसे दे रहे थे चाचा? यार 200 के 5 किलो, 200 के 5 किलो। भाई भाई आजकल हमारे पास ना और तो कुछ नहीं सस्ता, सिर्फ खरबूजे ही सस्ते मिल रहे हैं, दूसरा तीसरा दिन खा रहे हैं। नहीं तरबूज इतना सस्ता नहीं है आजकल, तो तरबूज का सीजन है, उन्होंने कैसे चाचा सजाए होते हैं रेडियो पे बर्फ के ऊपर। जब हम आमनपुर गए थे तो उधर कितने का लिया था? 80 रुपए का आधा किलो, आधा किलो ठंडा जो आपको दिया होगा जी, 80 रुपए। हाँ 80 रुपए आधा किलो ठंडा जो होता है ऐसे ही देते, 80 रुपए का आधा किलो। ये इसको क्या पता चाचू, घर बैठ के ऑर्डर करते इनको मिल जाती है ना चीज, समझा करें बात को। तो लिया नहीं है, लेकिन फिर भी हर गर्मियां खाते थे है ना। और मदनी भाई भी आ गए, और भाई मदनी भाई के लिए मिठाई चाचा देना, मिठाई उधर साइड पे क्यों रखी है? हाँ ये मिठाई भाई, आप मामू बन गए हो माशाल्लाह, आपको मुबारक हो मदनी भाई। हमारी मिठाई आपकी नहीं है, एक दाना उठाना। हाँ ये भी सही बात चाचा, बोला ये मेरी है, तो मैंने बोला सब नहीं नहीं सब नहीं, जितनी खा सके, कैसे वैसे बची तो थोड़ी सी खा लेगा मदनी भाई। खा लोगे ना मदनी भाई? नहीं। तो चले भाई अभी व्लॉग को यही एंड करते हैं, इंशाल्लाह सुबह जो है ना फ्रेश होके फिर आपसे ही मिलेंगे, और कुछ थोबड़ा शोबड़ा भी मैं चेंज करूंगा अपना, देख रहे हैं थोबड़ा कैसा हुआ बड़ा, बिल्कुल ये देखिए अभी पूछे भी इतनी बड़ी बड़ी हो गई है। तो सुबह जो है ना इंशाल्लाह सेट होके फिर मिलेंगे, अल्लाह हाफिज जी।